अक्कू एक गिलास पानी लाता हूँ। हाँ पापा। भूकंप भागो। अरे क्या हो रहा? ब्रेकिंग न्यूज, इंदौर शहर में भारी भूकंप का झटका महसूस हुआ। सूत्रों के अनुसार ये अभी तक का सबसे बड़ा भूकंप का झटका है। मम्मी बेटा भूकंप, भागो जल्दी भागो, बिल्डिंग गिरने वाली है। भूकंप भूकंप। अरे लगता है बिल्डिंग गिरने वाली है। लगता है हम सब लोग मरने वाले हैं। अपने अपने आखिरी विश मांग लेते हैं। PS5 भाई विराट कोहली से एक बार अरे क्या हुआ, इतनी चिल्ला चोट क्यों हो रही है? पापा बिल्डिंग गिरने वाली है। भूकंप आया है। भूकंप भूकंप कहाँ? अरे पापा वो ऊपर। अबे गधे, वो तो मैंने छीका था। क्या चीखा? अरे यार खामोखा टाइम खराब कर दिया, गर्लफ्रेंड से मिलने जा रहा था। चल यार जोर से चीखते हैं।